आपने शायद मेरा लेटेस्ट YouTube वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने ये कस्टम कॉफी टेबल बनाई थी, लेकिन YouTube शॉर्ट्स की 60 सेकंड की लिमिट की वजह से मैं इसमें आपको इसके वुडन एक्स लेग्स बनाने की प्रोसेस नहीं दिखा पाया। आज के वीडियो में मैं यही दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैंने माइटर सॉ से एक्स्ट्रा मटेरियल हटाया, फिर राउटर से एक्स्ट्रा पार्ट्स को फिनिश किया और एक टाइट फिटिंग हाफ लैप जॉइंट तैयार किया। फिर ग्लू करके सैंडिंग करने के बाद फिनिशिंग लगाई। इसके बाद मैंने हार्डवेयर के लिए रिसेसेस बनाए ताकि लेग्स को टेबल टॉप से जोड़ा जा सके। नीचे वुड इंसर्ट्स के लिए होल्स बनाए क्योंकि इससे टेबल ज्यादा प्रोफेशनल दिखती है और लेग्स को बार बार आसानी से हटाया और जोड़ा जा सकता है। तो ये है फाइनल टेबल। बताइए आपको इसका डिजाइन और एक्स लेग्स कैसे लगे।